Bon, युतुई ऐसे शुंगित महीनों रातस गुड़ काढ़ा यानी पे वथ ना वथम 5:30 5:30 पे वो तवसीफस वन यम ती नफर अवेली प्रेजेंट तिमन वो मैंने चेकअप बने चेकअप बस दपान बह तलाय ये फोनस गो फोन छावन यूं बाज ये जो पानी है ना ये डायरेक्ट ग्लेशियर से आता है। पता है ये कितना ठंडा है? इतना ठंडा है कि मैं चेहरा ही नहीं दूंगा आपको। बेसिकली दलील इत है कि बहुत शुक्रगुजार मुइन सबन क्या तौसीफ साहब अस क्या मुइन शुक्रगुजार बेसिकली अव मूजूब शुक्रगुजार कि रात शुंगित मुइन खाली गुड़ खलान टेंटस तमिस दो गुड़ खाली गुड़ खलान और तौसीफ साहब अव मूजूब शुक्रगुजार 5:30 पे वथ ना 5 बजे वथ 5 बजे पे तौसीफ टेंट पे नबर द्राव यह खाली अकिस चाय कपा बने मकसद 8:30 वोट चाय कपन मज ये तो अ मूजूब बह तौसीफ साहब शुक्रगुजार बस दोनों शुक्रगुजार यमो कोर डिस्टर्ब आज रात मे कह बेसिकली मुइन साहब शुक्रगुजार यम रात गुड़ खोल अम कोर निंद्रे ओड घंटे टोटल खाली गुड़ खलान आप देख सकते हो जादू जादू मेरे जैसे ये बोल क्या कोई मिल गया मैं सब तो मैं प्रेजेंट करूंगा परेशानी क्या है परेशानी ना बो बस वन रात मतलब यमो कोर रात तूत अजत ये दोप टेंट हो ये मतलब फ्री पर वह बह चीज परेशान तवस पे चे वन 3 लिट चाय 5 बजे पे वो तो चाय मंगा 3 लिट चाय यह बे कपान तो बेसिकली इट्स टाइम टू लीव द प्लेस दिस आरो इको रिजॉर्ट। लेकिन जो हमारे साथ रात भर जिन्होंने साथ दिया और जिन्होंने हमें अकोमोडेशन दी उनसे हम बात करेंगे। दिस इज द ब्रदर हियर तो यही था जिसने हमें थोड़ा सा शर्मा रही है मैं ही बोलो यहाँ की हॉस्पिटैलिटी यहाँ की यार इन्होंने ब्रदरहुड हमें बहुत अच्छा लगा इनकी हॉस्पिटैलिटी मतलब कि अच्छा मैं सबसे गुजारिश करता हूँ कि एक बार यहाँ पे आए और इस इको रिजॉर्ट में आप बैठिए। लेकिन सबसे गुजारिश है कि यहाँ पे आइए मोइन साहब ठीक है इको रिजॉर्ट इज द बेस्ट प्लेस टू विजिट। लेकिन अनफॉर्चुनेटली एक चीज होगी यू आर टोटली अवेयर कि यमिस पे रात गुड़ खलन यमिस पे चाय मांगी तो वो बात है। तो भाई हम निकल रहे हैं
सो वेलकम बैक। बेसिकली अभी हम जा रहे हैं चंदनवारी, जा रहे नहीं मतलब पहुंच रहे हैं, अभी हम पहुंच गए चंदनवारी। तो ये जो मोइन और तौसीफ थे ये कुछ टूरिस्ट को इंटरव्यू कर रहे हैं रिगार्डिंग द कश्मीर विजिट। तो अब वीडियो के साथ बने रहे, चंदनवारी के आयरन वे भी आपको देखने को मिलेगा, सो प्लीज बी विद वीडियो। सिर्फ क्या हो रहा है? बस दपा बतला कि इत फोन से इत गो फोन छावन इन बायस S22 ultra checking waterproof. Oh, this is waterproof. This is waterproof. Yeah, this is my phone. This is my. जवान में एक और था जानबूझ के वाटर की निको तौसीफ ने मर्जी खिलाफ याक छु दपा युस याक छु ना बिजा अगर मैं आईफोन वर एप्पल वर वनन हे चांस कि वाटरप्रूफ इसलिए नो बताए दपा छु फोन क्या गो? What happened? It's fine. It's fine.